हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ओडिया फिटनेस। तेरे बहुत सारा सब्सक्राइबर्स फ्रेंड्स माने कमेंट सेक्शन में कहिथिले थंडा ज्वर समस्या केमिति करिवे घरोई उपचार। आज आमे आनै आसीछु आपण मानक पई एमिति एक होम रेमेडी जहा द्वारा आपनक थंडा ज्वर समस्या भलो हेबो बिना कोनोसी मेडिसिन रे आपनक शरीर इम्यूनिटी मध्ये सिस्टम मध्ये बढ़िबो। ते बेसी देरी न करी चलंतु स्टार्ट करिबा आज रही होम रेमेडी को। ता पूर्वरु ओडिया फिटनेस चैनल को सब्सक्राइब करके पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टिकु बजे दियंतु। तेबे आजिकाली घरे घरे थंडा ज्वर समस्या देखा देउछ और वर्तमान समय रे शरीर रे इम्यूनिटी सिस्टम बा आपनक रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाइबा निहाती आवश्यक। तेबे आपनक रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाइबो आज रही होम रेमेडी। तेबे एठारे मु गोटे जिंस नै जे आपण देखि परथे पैकेटटा नै छी। एडा होची अश्वगंधा पाउडर बा अश्वगंधा चूर्ण। तेज आपण घर पाखे जब कौन जड़ी बूटी दुकान अच्छी कि हाट बजार मुख्यतः ये सब जिन मिले आप आनीपारे कि अश्वगंधा पाउडर जब पतंजलि स्टोर रे भी अवेलेबल अच्छी ऑनलाइन भी अवेलेबल अच्छी आपण आनीपारे कि भल ब्रांड भल ओरिजिनल जिनस ही आणतु आप डुप्लिकेट जिनस आणतु नहीं। तेज अश्वगंधा पाउडर बा अश्वगंधा चूर्ण आपणक रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाइबा सहित आपणक शरीर रे जहाँ भी सब इन्फेक्शन किसी भी हवा को देई न थाए आपणक शरीर को मजबूत रखी थाए आपणक थंडा ज्वर समस्या रक्षा करथाए। तेबे एठारे मु नेइछि किछि क्षीर। फ्रेंड्स, क्षीर को आपण माने प्रथमे भल भाव में फुटांतु पाखापाखि 10 रु 15 मिनिट पर्यंत लो टू मीडियम फ्लेम रे क्षीर को भल भाव में फुटे दिंतु। आप देखिपे मुझे किभली भाव में क्षीर टी फुटाऊँगी। तेरे फुटे सारा पर आप कौन से गोटे जगह को छाणी आणतु। देखिपे मुझे गोटे बर्तमान बाउल रे नहीं आसी क्षीर टी आप चाहिए ग्लास रे भी आनीपारे ताको टिके हल्का ठंडा हवा को दिंतु। नख उषुम क्षीर रे आपण माने एही अश्वगंधा पाउडर को ऐड करिवे। तेरे कौन से भी बयसर व्यक्ति यहाँ यूज करें छोट पिलाठू बड़ लोक पर्यंत समस्ते यहाँ यूज करें। केवल आपंक थंडा ज्वर समस्या नुहे अश्वगंधा गोटे एमती जिनस जहाँकि आपणकर स्मरण शक्ति जब छोट पिला दौरान छोट पिला स्मरण शक्ति बढ़ी थाए आपण दृष्टि शक्ति बढ़ी थाए। आ बहुत लोकंर कौन होता है ना कैंसर जनित समस्या देखा जाए। बहुत अश्वगंधार बहुत फायदा मु गोटे आउ गोटे वीडियो करी जो थी कि आपको कहि अश्वगंधार कौन कौन फायदा आपण शरीर को यह केते भल बेनिफिट दब। तेबे एठारे आपण गोटे चमच अश्वगंधार पाउडर नहीं नियंतु। तेबे यहाँ को आपण को सकाळु सकाळु नचे संध्या बेले सेवन करार अछि। तेबे आपण माने पैकेट आनिकी आपण गोटे कोनोसी डब्बारे भी स्टोर करके रखी परिबे। तेबे एही भली भाव में गोटे चमच अश्वगंधार पाउडर नियंतु एवं गोटे ग्लास क्षीर पाखापाखि 200 ग्राम क्षीर नियंतु तादे आपण मिक्स करिकी एहा को पियंतु। तेबे एटा बहुत ही इफेक्टिव आपण गोटे थर ट्राई कले ही जानि परिबे आपणक शरीर रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ेबो। थंडा ज्वर समस्या जमा भी हबनी। कंटिन्यूअसली आपण गोटे मास एहा को यूज करंतु। डेली डेली आपण एहा को सेवन करंतु। देखिबे थंडा ज्वर आपणक पाख माडिबनी आ आपणक शरीर बहुत ही सुस्थ रहिबो। आपणक रोग प्रतिरोधक शक्ति बा इम्यूनिटी सिस्टम पूरा स्ट्रांग रहिबो जहा फल रे आपणक थंडा ज्वर हबनी। तेबे आमे जहाँ भी हम चैनल माध्यम आपण मानक पई वीडियो प्रस्तुत करू ता हम एक्सपीरियंस करू प्रथम निजे यूज करू बेनिफिट हेले ही आपण मानक पई वीडियो नै आसु। ताहाको आपण किपर यूटिलाइज करिवे बाकी पर व्यवहार करिवे ताहा आपण मानक रेस्पोंसिबिलिटी अटे। सेति पय आमे कोनोसी प्रकार दायी नुह। आगो को एमती फिटनेस वीडियो एमती होम रेमेडी देखिया पय चाहूतिले ओडिया फिटनेस चैनल को सब्सक्राइब करिकी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टिको बजि दियंतु। वीडियो टिको लाइक कमेंट से निश्चित करंतु। मु रही स्टे फिट एंड स्टे ट्यून फॉर माय नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।